खातिजा किचन में आप सबका दिल से खुशामदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम रमज़ान सीरीज़ एपिसोड नंबर 11 में आपके लिए लेकर आए हैं हेल्दी और क्विक चीज़ सैंडविच रेसिपी जो इफ्तार के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं। सैंडविच बनाने के लिए हमने यहाँ पर टमाटो केचप, शेजवान चटनी, नमक, एक कंदा बारीक कटा हुआ, उबाला हुआ बीटरूट, उबाला हुआ आलू, ककड़ी, टमाटर और ब्रेड के फ्रेश स्लाइसेस लिए हैं। सबसे पहले एक ब्रेड स्लाइस लेंगे, एक साइड पर शेजवान चटनी अच्छी तरह स्प्रेड करेंगे और दूसरी साइड पर टमाटो केचप लगाएंगे। अब इसके ऊपर एक लेयर बनाएंगे। उबले हुए आलू के 3 स्लाइसेस, बीटरूट के 3 स्लाइसेस, टमाटर के 3 स्लाइसेस और कंदे के 3 स्लाइसेस रखेंगे। ऊपर से थोड़ा सा नमक, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल करेंगे और फिर एक चीज स्लाइस रख देंगे। अब दूसरा ब्रेड स्लाइस लेंगे जिसमें हमने पहले से टमाटो केचप लगाया हुआ है और सैंडविच को ऊपर से कवर कर देंगे। अब आते हैं ग्रिलिंग पर। ग्रिल को गरम करके उस पर अमूल बटर दोनों तरफ अच्छी तरह स्प्रेड करेंगे ताकि सैंडविच परफेक्ट गोल्डन और क्रिस्पी बने। सैंडविच को ग्रिल में रखकर दोनों तरफ से मीडियम फ्लेम पर ग्रिल करेंगे। न ज्यादा फास्ट न ज्यादा स्लो, ताकि सैंडविच जले नहीं और बाहर से क्रिस्पी और अंदर से चीजी रहे। देखिए, सैंडविच दोनों तरफ से अच्छी तरह ग्रिल हो चुका है। अब इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप इस चीज सैंडविच को टमाटो सॉस, शेजवान चटनी के साथ या बिना किसी चटनी के भी इंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और जल्दी बनने वाली इफ्तार रेसिपी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं एक और रमजान स्पेशल रेसिपी